अस्सलाम वालेकुम। अज तुहानू असां दसेसूं कि ट्रैक्टर के पिस्टन वगैरह कनैक्टर आड़ किवें फिटदे ने ते किवें रिंग पाजदे ने। सीधे पुट्ठे इन्हां दा फर्क भी होंदा, कनैक्टर आड़ां दा, इहदे मक्खी का भी फर्क होंदा, सीधी पुट्ठी का, और पिस्टन का भी फर्क होंदा। इनका जिहड़ा ना ये चीज़ ऑटोमाइजर की साइड पर आनी चाहिए है। ये चीज़ ये साइड दूजी साइड पर होनी चाहिए। चलो हाँ ठीक है, स्टार्ट करें ने वीडियो। अच्छा जी, इन्हां दा लाकां दा भी फर्क होंदा है, सीधे पुट्ठे दा। इन्हां दी एक साइड उभरी हुई होंदी है, एक साइड प्लेन होंदी है। प्लेन साइड थल्ले होनी चाहिए है। वीडियो स्टॉप कर। बस डिस्कनेक्ट कर दे।
स्टॉपर अक्सर ही ATS रिंग पे इन्होंने काफ़ी इनको भरोसा है, अच्छे ही चलते हैं भारत में। हर गड्डी कोशिश करें यही रंग ऑयल रिंग मोनोग्राम पहले ATS बंद थी गया तो रिंग जोड़ा ना ये तो बंद होंगे रिंग असाई तू ही पेस उनकी साइड ये तो बंद इतने रख ये तो बंद होंगे असा रिंग इत रखे ताकि इनको तड़ मिली रहे। अगर असा इनको इतना बंद करे तो इनको तड़ कहना मिलती ये मोबाइल चेसी ट्रैक्टर तो मोबाइल भी खासी मोबाइल कहना रुके खास कर ऑयल रिंग का खास ख्याल रखना चाहिए कि इनके जड़े ना अंदर रिंग मुखालिफ साइड से बन गया होना चाहिए। मुखालिफ साइड पे होती इनको पावर रिंग को पावर मिली रहे। बाकी रिंगा की भी सपोर्ट होती है लिखा है कंप्रेसर रिंग उत्ते टॉप रिंग टॉप साइड यानी कि उत्ते लिखा है ये आप उत्ते भी करके कंप्रेसर रहेगा कंप्रेसर टॉप भी टॉप लिखा है एक साइड पे टॉप लिखा है ATS इंग्लैंड लिखा है यानी कि इनको भी टॉप साइड करके हैं मोनोग्राम में इनके अलावा इनके कलर बनेंगे कलर बनेंगे कलर कितने कहना रेंज की कलर तले इनकी कलर इनकी उत्ते यानी कि टॉप लिखा है यानी ये तरीके को आई ये कहना पाई ये अगर पेसों का मोबाइल कैसी ओवर कंप्रेस यानी कि ब्लो लिखे सी लिहाजा असें को टॉप पोजीशन को उतर गए खत्म थी ना थी तू धुआं यो किती बैठे बोलो मारी बैठे धुआं तू अपना धुआं शुरू की बैठे ठीक पाई चलो असली है सही देखें ये साइड ई रैंक को आप ई साइड देखो इनके विच क्या ना बहुत इसी का ना एक जगह पे रह ये पावर रहेगा। अगर ये करूँ मेरे को स्प्रिंग खुलती तो पावर खत्म हो जाएगा। ठीक है ठीक है ये भी हूँ देखो कैमरा डोबी गना जरा देखो ये कलर है देखो ये ई पास बिल्कुल साफ है ई पास कलर है अच्छा देखो इसी के ना ये टॉप पोजीशन लिखी है नजर आना ये तो लिखा टॉप पोजीशन आप यही में पेश ये टॉप पोजीशन उते
थले